ध्यान देंगे। आज हम लोग पुनः पोइट्री सेक्शन में आ गए हैं। क्लास 9th का बीएससी बोर्ड में पूछे जाने वाले इंग्लिश बुक का है। हालांकि एग्जाम तो में नहीं है, वो होता है नहीं है कि मैंने, फिर भी जो हमारे इंग्लिश के बुक में जो सिलेबस है उसे हमें पढ़ना हमारी कर्तव्य है। तो इसे हम लोग आज देखेंगे। हमने इससे पहले 9th क्लास में 2 कर दिए हैं, एक का 2 3 कर दिए ना, एक डी ग्रैंड मदर कर दिए, इसके बाद एक और कर दिए हैं। हाँ ठीक है, तो इस तरह से ये तीसरा हो जाएगा। विलियम शेक्सपियर जी के बारे में जानेंगे। सबसे पहले अंग्रेजी के क्षेत्र में आज भी अगर किन्हीं को याद किया जाएगा एज ए महान राइटर और प्ले राइट के रूप में, नाटककार के रूप में, तो विलियम शेक्सपियर जी का नाम सबसे पहले पृष्ठ पर लिखा जाएगा। आप इनका अंदाजा इस ख्याति से लगा सकते हैं। तो विलियम शेक्सपियर जी का जन्म 1564 में हो गया और इनकी मृत्यु 1616 ईस्वी में। ठीक है, आज कह रहे हैं ही वाज दी ग्रेटेस्ट प्ले राइट। देखिए ना, ही वाज दी ग्रेटेस्ट प्ले राइट एंड पोएट इन इंग्लिश लिटरेचर। अंग्रेजी साहित्य में ये महान प्ले राइट हुए, महान नाटककार हुए, एकदम महानतम कह सकते हैं। ठीक है, और पोएट भी, ये पोएट भी है और प्ले राइट भी है, नाटककार भी है, और भी बहुत सारे कुछ उन्होंने लिखे, बायोग्राफी भी लिखे हैं, उसके बाद सोनेट्स लिखे हैं। ठीक है, तो ये कविता में आ जाएंगे पोएट। अगला लाइन देखते हैं, कह रहा है ही वाज द थर्ड ऑफ 8 चिल्ड्रन। ठीक है ना, ये तीसरे नंबर पर थे क्योंकि इनके परिवार में कुल 8 लोग थे। ठीक है ना, जिनमें से 8 संतान में से ये तीसरे नंबर पर थे। बॉर्न एट अ ग्लोब मेकर, हमने आपको बताया था ग्लोब मेकर 10 खाना बनाने वाला होता है। तो इनका जन्म ना ग्लोब मेकर के फैमिली में, क्योंकि इनके पिताजी जो थे वही काम करते थे, इनमें जन्म हुआ था। तो उतनी ज्यादा इनकम का भी सोर्स नहीं होगा, जिसकी वजह से देखिए ना, ही रिसीव्ड लिटिल फॉर्मल एजुकेशन। इसी के वजह से उन्होंने थोड़े ही कम मात्रा में ही एजुकेशन रिसीव किए वहां पर, फॉर्मल शुरुआत के समय में। हालांकि जो पहला वाला लाइन था, ग्लोब मेकर स्ट्रेट ऑन एवन, स्ट्रेटफोर्ड होना चाहिए, स्ट्रेटफोर्ड ऑन एवन इन इंग्लैंड। ठीक है ना, स्ट्रेटफोर्ड ऑन एवन ये एक जगह है, जिस जगह पर इंग्लैंड में एक जगह है जहां पर ये लोग रहते थे। ठीक है, he received little formal education at 18, और इतना ही नहीं, इन्होंने कम ही थोड़े बहुत नॉलेज अचीव किए उस समय, कुछ ज्यादा नहीं कर पाए हायर एजुकेशन। लेकिन at 18 वर्ष की उम्र में इनका विवाह भी हो गया, मैरिड एन हैथवे। ठीक है ना, इनका शादी हो गया किनके साथ, एन हैथवे। आप आगे पढ़ेंगे कि जिनसे इनका शादी हुआ वो काफी बड़ी थी, इनसे सीनियर थी, जिसके वजह से शायद इनका जो है सो लंबे समय तक कम्बिनेशन नहीं बन पाया, जिसके वजह से शायद दोनों सेपरेट हो गए और ये अति शीघ्र वहां से मूव कर गए, कहा, लंदन की तरफ। वो इंग्लैंड से लंदन चले गए और विद इन अ फ्यू इयर्स, देखते ही देखते कुछ वर्षों में ही वाज वेल नोन एज अ लीडिंग मतलब इसको प्रमुख बोलते हैं, प्रमुख एक्टर एंड प्ले राइट बन गए। कुछ दिनों में लंदन जाने के बाद वो वहां पर क्या हो गए, बहुत जल्दी ही वेल नोन, अच्छे जानकार, अच्छे पहचान वाले बन गए। किसके रूप में, एज ए लीडिंग एक्टर के रूप में, मुख्य किरदार निभाने वाले रूप में। आप तो सिनेमा देखते हैं ना, तो आज जो सिनेमा है, पहले वो सिनेमा क्या था, नाटक का एक प्रकार था, आज भी है, लेकिन आजकल नाटक तो उतना खत्म हो गया, जबकि सिनेमा एक नई प्रचलन में आ गया, उसमें भी थ्रिल और एक्शन है। ठीक है ना, जो नहीं भी होता है उसको भी दिखाया जाता है। लीडिंग एक्टर, क्योंकि आजकल के दर्शक भी ऐसे हो गए जो उसी चीज को पसंद करते हैं। एज प्ले राइट, हिज ग्रेट ट्रेजेडी होती है दुखंत, ट्रेजेडी होती है दुखंत। ठीक है ना, दुखंत कहानी, नाटक कुछ भी हो सकता है। तो इन्होंने नाटककार है, तो नाटक है, ये सब नाटक का नाम है। तो हिज ग्रेट ट्रेजेडी इंक्लूड, इनके जितने सारे दुखंत कह सकते हैं जो ड्रामा है, उन सारे ड्रामाज में हम इन सबको भी इंक्लूड करेंगे, जो बहुत ज्यादा क्या है, दुखंत और दुखदाई ड्रामा है। जिसमें पहला हैमलेट, इसको हेलमेट नहीं पढ़ दीजिएगा नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। हैमलेट, नेक्स्ट है ओथेलो, और डेट भी लिखा है 1602, 1604, किंग लियर 1605 एंड मैकबेथ 1606। आगे ध्यान देंगे, ही रोट 140 सोनेट्स, उन्होंने 154 सोनेट्स लिख दिए हैं, जिसमें से अधिकतर जो इनकी सोनेट है वो एड्रेस करता है टू एन अट्रैक्टिव यंग मैन, एक आकर्षक युवा व्यक्ति के बारे में। उनको एक आकर्षक युवा पर्सन को क्या करते हैं, एड्रेस करते हैं, संबोधित करते हैं। इनका जो लिखा गया ये 140 सोनेट्स है, 154 सोनेट्स जो है उनमें से।
वाइल अदर्स, जबकि और जो बच जाता है वो मिस्टीरियस डार्क लेडी के लिए लिखा गया है, ठीक है ना। ऐसा माना जाता था कि जिनसे कभी बहुत ज्यादा प्रभावित थे या जिनको कभी प्रेम करते थे उनके लिए, और जो अदर रह गया उनके लिए लिखते थे मिस्टीरियस डार्क लेडी, ठीक है ना, समय डार्क लेडी। अब आप आगे आप पढ़ेंगे, अधिकतर जो इसमें से 154 सोनेट्स है वो लव एंगल ट्रायंगल है। अब ये लव एंगल ट्रायंगल क्या होता है? ये कह रहे हैं ट्रायंगल, ट्रायंगल मतलब त्रिभुज, मतलब क्या ऐसे ये मतलब एक महिला, जैसे आप देखिए मतलब दो महिला, सॉरी एक महिला और दो पुरुष, इसको हटा देते हैं। जैसे एक महिला है और दो पुरुष है, दैट इज कॉल्ड लव एंगल ट्रायंगल। अब समझ में आ गया? तो कह रहे हैं लव एंगल ट्रायंगल, इसमें टू मैन, यहाँ देखिए लिखा है दो पुरुष एंड अ वुमन, एक महिला, इट सजेस्टेड इन अ नंबर ऑफ सोनेट्स, जिनमें से अधिकतर सोनेट्स इस थीम को सजेस्ट करता है। थोड़ा इधर भी देख लीजिए। अभी हम पढ़ेंगे बोलो बोलो द विंटर विंड, तो बोलो बोलो द विंटर विंड के लेखक समझ में आ गया, लेकिन बोलो बोलो द विंटर विंड में कभी बताया क्या है वो देखिए। थीम ऑफ द पोएम जब पढ़ेंगे तो ध्यान देंगे। कह रहा है ब्लो ब्लो यू विंटर विंड, ये यू ओल्ड वर्ड है, ठीक है ना। कह रहे हैं इज अबाउट मैन्स इनग्रेटिट्यूड। ये जो ब्लो ब्लो द विंटर विंड है वो लिखा गया है किसको लेकर के, इसमें किस थीम को डाला गया? तो थीम ये है इसका कि मैन्स इनग्रेटिट्यूड, मानव की जो अकृतज्ञता होती है, अकृतज्ञता जानते हैं, उपकार, भलाई, भलाई के बदले जो उनको मिलता है, दैट इज कॉल्ड अकृतज्ञता, ठीक है ना। जो मिलना चाहिए वो नहीं मिलके कुछ और मिल जाता है, तब वो मानव याद करता है कि मानव का किया गया उपकार का बदला ये क्या हुआ। तो इनग्रेटिट्यूड, अकृतज्ञता, द कोल्ड विंटर विंड, और वो आगे कोल्ड विंटर विंड को बार बार उत्तेजित किया है क्योंकि ठंड का मौसम है और खूब ज्यादा हवाएं बहती है, और आपको पता है ठंड कितना निष्ठुर होती है, कितनी बीटर होती है, उसकी जो काट होती है, जो ठंड होती है पूरे बॉडी को हिला देता है। तो ये कह रहे हैं कोल्ड विंटर विंड डज नॉट कॉज इट, वो कह रहे हैं जो एकदम से कोल्ड है और हवादार जो ठंडक है, जो हवाएं हमें लगती है, वो उतनी ज्यादा कष्टदायी नहीं है। किसके सामने? मानव के इनग्रेटिट्यूड के सामने, जितना मच सफरिंग एट अ मैन्स इनग्रेटिट्यूड, जितना एक मानव के द्वारा दिया गया धोखा, जितना एक मानव के द्वारा दिया गया दूसरे मानव को धोखा जितना कष्टदायी होता है, उतना कष्टदायी कोल्ड विंटर विंड नहीं होता है। ये कवि कह रहे हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि कवि अपने से ही क्या हुए, मतलब इसमें जो जिनकी बात कर रहे हैं उसमें ये बतलाना चाह रहे हैं कि एक व्यक्ति या जो फ्रेंड है वो दूसरे फ्रेंड से इस कदर धोखा खाए हैं जिसको वो काल्पनिक रूप में आपको देते हैं। आप आगे देखेंगे कि ये जो ब्लू ब्लू द विंटर विंड है ये लिया गया है एज यू लाइक इट से। किससे? एज यू लाइक इट से। ये शेक्सपियर द्वारा लिखा गया एक बहुत चर्चित नाटक है। तो एज यू लाइक इट से लिया गया जिसमें वो सारी बातों को बताते हैं। देखिए आपको थोड़ा एक चीज और बता देते हैं, ये तो लिख लिया, हम कविता बना देंगे आपको। देखिए तो एज यू लाइक इट जो है उसकी कुछ रेफरेंसेस हम यहाँ ले लेते हैं ताकि आपको बढ़िया से समझ में आए। तो शेक्सपियर जिसमें बता रहे हैं एक फ्रांस की घटना है, फ्रांस, ठीक है ना। तो उस फ्रांस की घटना है, एक राजा होता है ड्यूक, उसके दो बेटे होते हैं, ठीक है। एक तो हो जाते हैं फ्रेडरिक, एक फ्रेडरिक ड्यूक, एक हो जाते हैं एक फ्रेडरिक ड्यूक हो जाते हैं और एक हो जाते हैं आपको सीनियर ड्यूक, ठीक है ना। सीनियर एसआर कर देते हैं सीनियर ड्यूक। तो ये दो है, ठीक है। अब ध्यान देंगे जो फ्रेडरिक ड्यूक है वो छोटा है किससे? इससे। लेकिन किसी तरह से ये फ्रेडरिक ड्यूक ने क्या कर दिया, इस अपने ही भाई को क्या कर दिया, धोखा दे दिया और इसका जो राजपाट है वो छीन लिया, ठीक है। और ये छीन लिया और फिर वो अपने में कब्जा कर लिया, जिसके वजह से ये बता रहे जो सीनियर ड्यूक थे इनको कहाँ जाना पड़ा, जंगल में जाना पड़ा और उनको निकाल दिया गया, राज से ही बाहर कर दिया गया। तो ये राज से बाहर निकल के अर्डेन के जो जंगल है उस जंगल में चले गए। तो जंगल में चले गए तो जंगल में इनके भी कुछ मित्र हुए होंगे, कुछ जो इनके साथ रहने वाले होंगे, उनके साथ ये चले गए, ठीक है। अब ये आपको समझ में आ गया। तो इनका अधिकतर जो बात है वो जंगल में गाते हुए और जा रहे हैं, जिसमें एक महिला है एमिनियस करके है, ठीक है ना। तो वो गीत को, संगीत को गाते हैं। वो गीत क्या है? वही कविता है आपका। चलिए देखते हैं, निकालिए।
आप लोग निकाल लेंगे जितना पेज में, कितना पेज में, चलिए निकल गया, देख लेते हैं। क्लास 9th का है ये कविता निकालेंगे आप लोग, निकाल लिए? चलिए पहला ही लाइन देखेंगे, कह रहे ब्लो ब्लो यू विंटर विंड। क्या कहते हैं? ब्लो ब्लो यू विंटर विंड, यू आर नॉट सो अनकाइंड। तो कवि कह रहे हैं, यानी ये जो जंगल में गए हैं सीनियर ड्यूक और इनके साथ जो कुछ इनके अनुयायी है, तो जंगल में जब ये जा रहे हैं तो ये कह रहे हैं बलो बलो, बलो मतलब बहना, बहो बहो, निष्ठुर हवा, विंटर विंड ठंडक हवा, निष्ठुर जिसको बोलते हैं, जिसमें बहुत ज्यादा क्या होती है, अनकाइंडनेस होती है। देखिए ठंड जब पड़ता है, ये थोड़ी ना देखेगा कि ये बूढ़ है या बच्चा है इसको ठंड ना लगे, वो तो सभी को चपेट में ले सकता है। सुने हैं ना कि ठंडी लगने से कई लोग की मौत हो जाती है, सुना है कि नहीं? जबकि गर्मी में थोड़ा कम होता है, लेकिन ठंडी लगने से ज्यादा लोगों की मौत होती है। आप समझ लीजिए कि ठंडी कितना क्रूर होता है। लेकिन उस ठंडी का भी एहसास न आए तो इसका मतलब ये समझ लीजिए कि मैन की और जो इनग्रेटिट्यूड है वो कैसी है, जो उस व्यक्ति के दिल और दिमाग में इसका दर्द छाया है। तो ये कहते हैं ब्लो ब्लो यू विंटर विंड यू आर नो सो अनकाइंड। वो कहते हैं बहो बहो ठंडी हवा तुम बहो, तुम्हारी जो कला है दिखाने का वो उतना ज्यादा अनकाइंड नहीं है, उतनी ज्यादा निष्ठुर नहीं है जितना कि एज अ मैन्स इनग्रेटिट्यूड, जितना कि एक मानव की अकृतज्ञता है। फिर वो आगे कहते हैं दाई टूथ इज नॉट सो नी, कह रहा है कि तुम्हारी जो टूथ है, जो दांत है, वो उतनी ज्यादा नी नहीं है, उतनी ज्यादा तीखा नहीं है जिसके काटने से क्या हो जाए, लोग मर जाए, जितना कि बिकॉज यू आर नॉट सीन, क्योंकि तुम्हारी जो कला है ना वो दिखाई नहीं पड़ती है, जितना कि मानव की इनग्रेटिट्यूड है। ऑल द दाई ब्रीथ बी र्यूड, असभ्य रूप से सांस लेना भी एक प्रकार की क्या हो जाती है, व्यक्ति के लिए जंजीर बन जाती है। तभी वो गाती जाती है, जो ये क्या नाम था, एमियस नाम है, वो गाती जाती है और आगे बढ़ जाती है। तो वो कहते हैं हाय हो सिंग हाय हो, मतलब ऊंचा हो ऐसे करके गाते हैं। अनटू दिस ग्रीन हॉली अ मोस्ट फ्रेंडशिप इज बैगनिंग मोस्ट लविंग मेयर फॉली। कवि ये कह रहे हैं कि अत्याधिक प्रेम और अत्याधिक फ्रेंडशिप भी एक प्रकार का बैगनिंग है, एक प्रकार का कहेंगे बहाना है, जिसके पीछे अभी इनको जो राज से ही बाहर निकाल दिया गया सीनियर ड्यूक को, ये चीज वो बतला रहे हैं कि उसको लड़ाई जीतने के लिए, उस राज को एक करने के लिए दोनों ने कितना मेहनत किया, लेकिन क्या हुआ नहीं हुआ, जिसके वजह से एक भाई दूसरे भाई के राज को कब्जा में ले लेता है, उसे निकाल देता है। तो वो कहते हैं मानव की ऐसी अकृतज्ञता कैसी है। तो वो कहते हैं हाय हो सिंग हाय हो अंडर द ग्रीन हॉली, मतलब इस हरा भरा ऊपर में ऊंचा हो स्वर, एक गीत है ये, इसको गाते हुए जा रहे हैं। मोस्ट फ्रेंडशिप इज बैगनिंग मोस्ट लविंग मेयर फॉली, कह रहे अत्याधिक दोस्ती और अत्याधिक प्रेम दोनों ही क्या है, फॉली है, मूर्खता है, क्योंकि उनको ये चीज मिल गया। अगला देखेंगे, कह रहे देन हाय हो द होली दिस लाइफ इज मोस्ट जॉली। फिर वो आगे कह रहे ऊंचा हो झाड़ियों में, क्रीपर्स श्रब्स जो पेड़ होते हैं छोटे छोटे जो लती वाला होता है क्रीपर्स है, तो वो सब झाड़ी उड़ी है, तो जंगल से वो निकल के आगे बढ़ रहे हैं। तो वो कह रहे अरडेल नाम की जंगल है जहां से ये लोग जा रहे हैं। तो मैं वही बोल रहा हूँ कि देन हाय हो द होली दिस लाइफ इज मोस्ट जॉली, यह जीवन और भी आनंदमयी हो, और वो गाते हुए जा रहे हैं, क्योंकि उनको ना मानव की वो फितरत को पता चल गया, फितरत का पता चल गया कि कितना ये दुखदाई होता है, कितना ये कष्टदायी होता है। आगे वो कह रहे हैं फ्रीज यू बिटर स्काई यू डस्ट लिखा है, लेकिन ये डस्ट नहीं डज हो जाएगा, यू डज नॉट बीट सो नाई एज बेनिफिट्स फॉरगेट। वो कहते हैं फ्रीज जमना, फ्रीज मतलब जमना, ठीक है ना, कह रहे हैं जमो खूब जमो, फ्रीज यू बिटर स्काई बिटर मतलब वो जो कठोर, जो कह सकते एकदम जो तीखा होता है, वो कह रहे हैं कि आकाश का जमना, खूब ठंडी हो जाना, मतलब पूरा आकाश का जमना, पूरे फ्रीज हो जाना तरह। तो कहते हैं फ्रीज हो मतलब जम जाओ, यू डज नॉट बीट सो नाई, क्योंकि वो कह रहे हैं तुम्हारी जो बाइट मतलब काटना है, चुभन है, वो उतनी ज्यादा दुखदाई नहीं है एज बेनिफिट फॉरगेट्स, जैसे कि एक मानव को भलाई का भूल जाना।
द वाटर्स वाप, देखेंगे हालांकि जो उसकी बूंद होती है, पानी होती है ठंड की, वो ऐसे पड़ता है जैसे कि वाटर वाप जो मुंह के रूप को ही बिगाड़ देगा, ठीक है ना, मतलब रूप बिगाड़ सकता है। दाई सिटिंग इज नॉट सो शार्प एज फ्रेड रिमेम्बर्ड नोट, और वो कह रहे हैं वो उतना ज्यादा तीखा नहीं होता है जितना एज फ्रेंड रिमेम्बर्ड नोट, जितना कि एक व्यक्ति को जानबूझकर भूल जाए या याद न रखे, जिसने उसके लिए सब कुछ किया। हाय हो सिंग हाय हो unto the green holy, most friendship is beginning, most loving mere folly, then हाय हो the holy, this life is most jolly। तो फिर वो कहते हैं ऊंचा हो स्वर में गाते जा रहे हैं इस हरे भरे उपवन में, झाड़ियों में, और गा रहे जा रहे हैं और कह रहे हैं मोस्ट फ्रेंडशिप इज beginning, अत्याधिक दोस्ती, अत्याधिक मित्रता, अत्याधिक प्रेम एक प्रकार का क्या है, फॉली है, एक प्रकार का मूर्खतापन है, क्योंकि ये इतनी ज्यादा कष्टदायी होती है जब इसका आपको क्या कहेंगे, बैक में जब आपको मिलता है, दोबारा जब आपको मिलता है। अभी तो एक तो पहले आप देने के लिए कुछ करते हैं और फिर जिस दिन वो चीज वो भूल के आपको सब कुछ सुनाता है, आपको उससे निकाल देता है जिसे आप सब कुछ समझते थे, और अचानक पता चलता है कि आपको रात से ही बाहर कर दिया गया, तो कितना दुख होगा उसको कि उन्होंने कितना कुछ नहीं किया उसके लिए, समझ आ रहा है। तो इसीलिए वो कह रहे हैं कि हाय हो सिंग हाय हो unto the green holy, a most friendship is beginning, most loving mere folly, then हाय हो the holy, this life is most jolly। और वो इस बात को भी बोल रहे हैं और इसका आनंद भी ले रहे हैं और जंगल से ये लोग जा भी रहे हैं।